पिछले एपिसोड में आपने देखा, क्या नहीं देखा? जाओ यार देखो, थोड़ा कितना फन किया हमने उसमें। देखो बाद में देखना है वीडियो को फर्स्ट वो वाला देखो। दिस इज़ द थर्ड एंड लास्ट एपिसोड ऑफ मनाली सीरीज़ और ये दिन था 31 दिसंबर। मतलब भैया रात को तो ऐसा आग लग गई थी पार्टी में बोन फायर वगैरह करके, लेकिन उससे पहले थोड़ा दिन की जर्नी एंजॉय करो। स्टार्ट तो करने दो सारे। अरे इंस्ट्रक्शन तो सुन लो, इंस्ट्रक्शन तो सुन लो। इधर मत देखो, इधर देखो, इधर देखो, इधर इधर। तो ये बंदा है जो बहुत ही What is up boys and girls, welcome back to the channel Ganesh this side. I hope you and your family is having a great day. हम भी मजे ले रहे हैं। आज है मनाली डे 3 और हम लोग जा रहे हैं अभी ओल्ड मनाली थोड़ा एक्सप्लोर करने के लिए। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। शुरू में भीख मांग दी गई है तो अब जरूरी हो गया है लाइक करना प्लीज। आज 31 है, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा जाम लगा हुआ। मतलब हमें बाईपास से पहले ही उतरना पड़ा और अब हम पैदल जाएंगे ओल्ड मनाली तक। आई गेस माल रोड। ये कहाँ जाम है? ये तो जिंदगी है। बहुत जाम है, बहुत जाम है। तो क्या हुआ, जाम है तो लोग मजे लेना थोड़ी हटेंगे। हाँ। तो एक चीज के बारे में बताते हैं, जब भी ट्रैफिक पे जा रहे हो, पीछे बच्चे गाने गा रहे हो तो पूरा गाना कभी नहीं गाते। ये पीछे मजे लेने की कोशिश कर रहे हैं, कोशिश पूरा कर रहे हैं। अब चलो गाना गाते हैं। अभी देखना 2 लाइन गाइए फिर चुप हो जाएंगे। अभी देखना, अभी हाई नोट आएगा। वेट। हाँ वेट। खत्म। प्यार है किसी और का। दूसरा ये बात तो सच है, ये प्यार है किसी और का। आगे कुछ नहीं, खाली तुम्हें चाहता कोई और है। वो लोग तो आगे चले गए। अरे जाने दो। यार कौन सा भूल गया। आज बहुत मज़ा आ रहा है, वैसे बहुत ज़्यादा रश है। अभी हम माल रोड पे हैं और कुछ खाएंगे पियेंगे इधर, उसके बाद हम निकलेंगे ओल्ड मनाली की ओर थोड़ा घूम फिर के। तुम लोग माल रोड नहीं आए थे ना परसों? हाँ, पिछले ब्लॉग में लोग माल रोड नहीं आए थे। आलसी बहुत। वो देख लियो। हाँ, क्यों नहीं रहे हो यार? तो गए। चलो चलो चलो। भाई बोल रहा भाई। बढ़िया। ऐसे कोट तो मिलेंगे सिर्फ 200 रुपये का। यहाँ पे सारे 200 के हैं और ये वाले 500 के हैं। नहीं यार फील नहीं। बैंक ऑफ बड़ौदा के बिल्कुल सामने है। इसको लेना है तो तुम्हें यहाँ पे आ सकते हो। यही पंगे होते हैं शॉपिंग में लेडीज का। मैंने ट्रैवलिंग पे चीजें इकट्ठा करना बंद कर दिया। हाँ, लेनी नहीं चाहिए यार। अगर घूमने जाना ना तो जल्दी जल्दी कर। आशी सबसे शॉपिंग करवा रही है। देखो इधर 250 की शॉल मिल रही है, सबको दिलवा दी इसने। सबके मम्मी खुश रहनी चाहिए। बैंक ऑफ बड़ौदा के सामने शॉल वाले बैठते हैं। अंकल जी इनसे लो, 250 रुपये की शॉल है, मस्त शॉल। पहले सुबह ओल्ड मनाली जाने वाले थे, लेकिन फिर हम लोग रश बहुत ज़्यादा था, उस पर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा था, तो हम लोग माल रोड पे रुके कुछ खाने के लिए। एंड 5 बज गए, अभी तक माल रोड से ही निकले। यहाँ पे ब्यास नदी है और हम सब लोग इधर चिल कर रहे हैं क्योंकि अभी कुछ नहीं कर सकते और रात को वापस होटल में जाएंगे तो वहाँ पे कुछ पार्टी वार्टी का प्लान है। फॉर नाउ यही है जो है। तो कुछ चीजें हैं जो तुम्हें ध्यान रखनी जरूरी है इस पीक सीजन में। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर तुम्हें कहीं ओल्ड मनाली जाना है या सोलंग वैली जाना है तो सुबह सुबह निकलो। नहीं तो अगर जैसे ही 10 बज जाते हैं ना तो समझ लो कि ट्रैफिक मिलेगा बहुत ज़्यादा, क्योंकि आज 31 है और बहुत लोग हैं, मतलब बहुत ज़्यादा लोग हैं। माल रोड एकदम खचा खच भरा हुआ था।
दूसरी चीज़, अगर तुम माल रोड से कुछ खरीद रहे हो तो मेक श्योर आपके पास कैश हो, क्योंकि कोई भी गूगल पे या फ़ोन पे वगैरह नहीं यूज़ करता, और कैश निकालने के लिए तुम्हें लाइन में लगना पड़ेगा। जैसे लॉकडाउन उसके ये जैसे डीमोनेटाइजेशन के टाइम पे हुआ था, बहुत लंबी लाइन है, मगर तुम्हें आधा 1 घंटा वेट करना पड़ सकता है कैश निकालने के लिए। हाय दोस्तों, समय है 7:19 और हम लोग मस्त एकदम बोर होके वहाँ से माल रोड से और फिर थोड़ा नीचे नदी वदी में टहल के वापस आ गए होटल रूम में। और अभी हम खाने की प्लानिंग कर रहे हैं। खाना क्या प्रॉपर खाना? बस तुम ये नहीं, थोड़ा कम खाएंगे। गरीबी दिखा लो यार, चमका लो, टपका लो सारी। एक भर के नहीं खाना खाना मतलब प्रॉपर खाना। स्नैक्स है, सही है भी पड़े हैं। ओ भाई कैसे लग रहा है अभी। ओके, ये वो पल है जिसका मैं सुबह से इंतज़ार था। मतलब इंतज़ार बहुत चीज़ों का था, बट ये बहुत इस पे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट था कि ऐसे सारे जने बैठे, आग जले, थोड़ी बातें हों, पुरानी बातें हों, कुछ आगे की बातें हों। 3 घंटे बाकी हैं न्यू ईयर को, और यहीं पे तो हम 3 घंटे पूरा दबा के सेलिब्रेट करने वाले हैं। ये आहा शिवले आई। लामा लामा घूंघट काहे खुडाला, लामा लामा घूंघट काहे खुडाला, क्या कर आई करी मुँह कहीं काला। कानों में बतिया करती है सखिया, रात की यारी तूने कैसा घोटाला। छत पर तो याद में नहीं है, मैं चली मची के खा गई इसके लाला दी माता गलती हमारी से हो गई, लाला दी माफ करना, गलती हमारी से हो गई। तो सुबह से हमने आयुषी के सामने सस्पेंस बना के रखा था कि उसके लिए कुछ स्पेशल है, और इसके लिए हम केक भी लेके आए हैं। लेकिन कोयला उठा के अरे लो यार, एक चीज है लेकिन उसको बर्बाद मत करना। ले जा कर ले, के ऊपर अरे कर लो, तुम कर ले। हैप्पी बर्थडे परिधि, हैप्पी बर्थडे। सही से शेफ लगते हो। क्यों था? ये था किसी इसका बर्थडे था 27 को, हमारे साथ आई ट्रिप में 28 को बर्थडे मना रहे हैं आज 31 को। बिलेटेड हैप्पी बर्थडे। हाँ तो बिलेटेड है। अरे एक टॉप पे उतारा ऐसे करेगा, हिमाचल इंडिया भी इस टाइम हमारे तो। बेचारे आयुषी के साथ बहुत बुरा किया हमने। ज्यादा बेटर है, मैं उसमें सड़ जाती हूँ। मैं उसमें सड़ जाती हूँ। उसके अंदर ये हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे डियर परिधि, हैप्पी बर्थडे टू यू। क्या कुछ कि प्रीति को नहाना पड़ जाए, वो ऐसा करे क्या प्रीति को नहाना पड़ जाए। बाल भी धोने पड़ जाए, शैम्पू करना पड़ जाए दोबारा। अरे हाँ शैम्पू, हाँ हाँ ना, है ना। क्या करोगे? हाँ ये तो रही क्या, यही तो पार्ट था, जूम फोटो भी हाँ फोटो खींचना। चलो क्या नाम है, आयुषी डांस करेगी अब? मैंने कमिट किया था। ये क्यों मेरे साथ क्यों हो गया यार? ये क्या फीलिंग ले मेरा बर्थडे ऐसा मेरे को लग रहा है। ये फीलिंग ली जा रही है। चालू है वीडियो। हाँ 15 सेकंड चालू है, 15 चल रहा आयो रे मारो ढोल, आयो, आयो।
व्हाट्सअप व्हाट्सअप ऐसे लोगों की जरूरत होती है पार्टी में। हंसते रहो नाचते रहो। डोंट गो सास्के। छोड़ दूंगा यार। लास्ट होगी आज की। Five, 4, 3